Hello students, this is Rashima. Welcome to my English class. Today we are going to do lesson number one, the fun they had from your book, The Hive, for class 9. So here we go. First of all, we'll look forward for the introduction. The story is set in future when books and school as we have now perhaps will not exist. Ye story फ्यूचर में प्लान की गई है जब शायद बुक्स और स्कूल्स एग्जिस्ट नहीं करें कहां जाएंगे लाइक वी आर स्टडिंग इन कोरोना पीरियड ऑनलाइन क्लासेस आई थिंक इट विल हैपन द सेम इन द फ्यूचर टू स्टूडेंट्स ऑफ दैट पीरियड अबाउट 150 इयर्स एडवांस फ्रॉम टुडे फाइंड अ प्रिंटेड बुक दो स्टूडेंट्स आज से 150 इयर्स के बाद एक प्रिंटेड बुक उन्हें मिल जाती है दे आर सरप्राइज्ड वेरी मच बहुत हैरान हो जाते हैं व्हाट इज दिस दे हैव नेवर सीन अ प्रिंटेड बुक बिफोर दे टॉक अबाउट द स्कूल्स एंड बुक्स ऑफ द ओल्ड पीरियड नाउ दे हैव प्रिटी डिफरेंट काइंड ऑफ बुक्स एंड स्कूल्स देन दे टॉक अबाउट दीज ओल्ड काइंड ऑफ बुक्स एंड स्कूल्स राइट दे कंपेयर दोज स्कूल्स विद दोज ऑफ देयर ओन विच आर सिचुएटेड इन देयर होम्स and have mechanical teachers to teach them. Now, what kind of books you have? You have printed books, paper books, and what kind of teachers you have? You have human teachers. And what kind of schools you have? You have buildings. Right, and all the children, all the students go there to study. But what will happen after 150 years? It will entirely change. Now those two students, what kind of schools and books they have? They have mechanical teachers, not human teachers. And they have e-books, online books, not printed books. And their homes, their bedrooms, their rooms are their schools. So they feel very boring and they start comparing their schools with the olden schools. Right? They find their own schools dull and boring. उन्हें अपने स्कूल बड़े ही डल और बोरिंग लगते हैं दे थिंक दैट इट वॉज अ ग्रेट फन टू स्टडी इन द स्कूल्स ऑफ ओल्ड टाइम्स व्हेन ऑल द किड्स ऑफ द एरिया वेंट देयर टू लर्न द सेम थिंग बाय अ मैन टीचर उन्हें ऐसा लगता था कि पुराने टाइम के जो स्कूल्स होते थे जब सारे बच्चे मिलकर एक ह्यूमन टीचर से पढ़ते थे और स्कूल की एक बिल्डिंग में जाते थे सो लेट्स हैव अ लुक to new schools, new teachers and new books. The Fun They Had by Isaac Asimov. So you can see some pictures on the very first page, learning through computers. You can see a virtual classroom where a girl is sitting in front of the computer. Then you can see a robotic teacher and then moving e-text. Like you can see in this video which I am presenting, you are also studying through online mode. So, let's start with paragraph 1. Margie even wrote about it that night in her diary. Margie ne apni diary mein us raat likha. On the page headed 17th May 2157, she wrote, "Today Tommy found a real book." Margie is one of the characters. She is a girl and she is in habit of writing diary. Fine. So 17th May 2157 ke din Margie apni diary mein likhti hai, "Today Tommy found a real book." Aaj Tommy ko ek real book mili, ek printed book, original book mili. It was a very old book. Wo bahut hi purani book thi. Margie's grandfather once said that when he was a little boy, his grandfather मार्गी बताती है कि जब वो बहुत छोटी थी तो उसके दादाजी ने उसे एक बार बताया था कि जब उसके दादाजी बहुत छोटे थे टोल्ड हिम दैट देयर वॉज अ टाइम व्हेन ऑल स्टोरीज वर प्रिंटेड ऑन पेपर तो उसके दादाजी मार्गी के दादाजी जब बहुत छोटे थे तो वो बताया करते थे कि जितनी भी स्टोरीज आज आप कंप्यूटर पर पढ़ रहे हैं वो सारी स्टोरीज कभी पेपर पर हुआ करती थी दे टर्न द पेजेस विच वर येलो एंड प्रिंकली एंड इट वॉज आवफुली फनी to read words that stood still instead of moving the way they were supposed to on a screen, you know. और मार्गी ने क्या लिखा
कि वो लोग जब उन पेजेस को टर्न किया करते थे तो वो येलो और क्रिंकली हुआ करते थे. क्रिंकली मीन्स विद मेनी फोल्ड्स और लाइंस. उन पेपर पर बहुत सारी लाइंस, जैसे वो बार बार टर्न करने की वजह से उन पर कुछ लाइंस या क्रिंकल्स आ जाते थे. एंड द वर्ड्स वर स्टिल, वो वर्ड्स जो थे वो स्टिल होते थे, मूविंग नहीं होते थे. आजकल की अगर हम स्क्रीन पर देखते हैं तो वर्ड्स आर मूविंग, राइट. एंड इट हैड द सेम वर्ड्स ऑन इट दैट इट हैड व्हेन दे रीड इट फॉर द फर्स्ट टाइम. और वो ये भी बताती है कि जब वो पेज टर्न किया करते थे और वापस उस पेज पर आते थे तो वो जो वर्ड्स पहले वहां पर थे अब भी वो वर्ड्स वहीं पर ही रहते थे, वो वर्ड्स चेंज नहीं हुए, राइट. पैराग्राफ 2, गी सेड टॉमी, व्हाट अ वेस्ट. टॉमी एक सेकंड कैरेक्टर है इस स्टोरी का. टॉमी कहता है अरे कितनी वेस्टेज है, व्हेन यू आर थ्रू विद द बुक यू जस्ट थ्रो इट अवे. आई गेस, तो टॉमी कहता है मुझे ऐसा लगता है कि जब आप वो पूरी बुक पढ़ लिया करते होंगे तो उसके बाद आप उसे थ्रो कर देंगे क्योंकि नेक्स्ट क्लास में आपको नई बुक पढ़नी है, तो कितनी वेस्टेज होती होगी पेपर की. आवर टेलीविजन स्क्रीन मस्ट हैव हैड अ मिलियन बुक्स ऑन इट एंड इट्स गुड फॉर प्लेंटी मोर. हमारी टेलीविजन स्क्रीन पर तो मिलियंस ऑफ बुक्स हैं और शायद इससे भी ज्यादा. आई वुडंट थ्रो इट अवे, मैं अपने टीवी स्क्रीन को फेंकूंगा नहीं कभी भी. कि एक बार पढ़ लिया इस स्क्रीन को और फिर मैं फेंक दू, इस पर और बुक्स और बुक्स और बुक्स मैं रीड कर सकता हूँ. सेम विद माइन सेड मार्गी, मार्गी ने कहा मेरे साथ भी ऐसा ही है. शी वॉज 11 एंड हैडंट सीन एज मेनी टेली बुक्स एज टॉमी हैड, ही वॉज 13. नाउ वी सी मार्गी इज 11 ईयर्स ओल्ड एंड टॉमी इज 13 ईयर्स ओल्ड. तो मार्गी टॉमी से छोटी है, मार्गी ने उतनी टेली बुक्स नहीं देखी हैं जितनी टॉमी ने देखी हैं. हमारी बुक कौन सी है, प्रिंटेड बुक्स, और मार्गी और टॉमी की कौन सी बुक्स है, टेली बुक्स, दैट विल बी ऑन टेलीविजन स्क्रीन. शी हैड, वेयर डिड यू फाइंड इट, मार्गी टॉमी से पूछती है तुम्हें ये बुक कहाँ से मिली. इन माई हाउस, ही पॉइंटेड आउट विदाउट लुकिंग बिकॉज ही वॉज बिजी रीडिंग इन द एटिक. वो कहता है मेरे घर में, बिना देखे ही, बिना उससे बात किए, बिना उसकी तरफ देखे वो कहता है कि मुझे मेरे घर में एटिक, एटिक यानी परछत्ती पर मिली, क्योंकि वो उसकी तरफ देखता नहीं है क्योंकि वो बहुत बिजी है वो बुक पढ़ने में. व्हाट्स इट अबाउट, मार्गी पूछती है टॉमी से किसके बारे में है. स्कूल, टॉमी बताता है स्कूल के बारे में. मार्गी वॉज स्कॉर्नफुल, स्कूल, स्कॉर्नफुल मीन्स दुखी होना, परेशान होना. मार्गी के स्कूल, व्हाट्स देयर टू राइट अबाउट स्कूल, स्कूल के बारे में लिखने के लिए क्या है. आई हेट स्कूल, मुझे स्कूल से बहुत नफरत है. मार्गी ऑलवेज हेटेड स्कूल, मार्गी को हमेशा से स्कूल नापसंद था. बट नाउ शी हेटेड इट मोर देन एवर, लेकिन अब वो अपने स्कूल से पहले से भी ज्यादा नफरत करती थी. द मैकेनिकल टीचर had been giving her test after test in geography and she had been doing worse and worse until her mother had shaken her head sorrowfully and sent for the county inspector. और अब वो अपने स्कूल से पहले से भी ज्यादा नफरत कर रही थी. क्यों कर रही थी, क्योंकि उसका जो मैकेनिकल टीचर था वो उसको टेस्ट आफ्टर टेस्ट दिए जा रहा था और वो अपने टेस्ट में वर्स आफ्टर वर्स किए जा रही थी, बुरे से बुरा किए जा रही थी, जब तक कि उसकी मदर ने काउंटी इंस्पेक्टर को कॉल नहीं किया उसे उसके मैकेनिकल टीचर को ठीक करने के लिए. नाउ वन मोर कैरेक्टर कम्स इनटू द स्टोरी, मदर एंड द काउंटी इंस्पेक्टर, मदर ऑफ मार्गी एंड काउंटी इंस्पेक्टर. हु इज काउंटी इंस्पेक्टर हियर, लेट्स सी. ही वाज अ राउंड लिटिल मैन विद अ रेड फेस एंड अ होल बॉक्स ऑफ टूल्स विद डायल्स एंड वायर्स. काउंटी इंस्पेक्टर एक छोटा सा गोल मटोल सा व्यक्ति था जिसका चेहरा जो था बिल्कुल रेड था. एंड अ होल बॉक्स ऑफ टूल्स विद डायल्स एंड वायर्स, और उसके पास क्या था, एक बॉक्स था जिसमें बहुत सारे टूल्स थे, डायल्स थे और वायर्स थी. ही स्माइल्ड एट मार्गी एंड गेव हर एन एप्पल, उसने स्माइल किया और मार्गी को एक एप्पल दिया. देन टुक द टीचर अपार्ट, और वो टीचर को फिर उससे अलग ले गया. मार्गी हैड हॉप्ड, ही वुडंट नो हाउ टू पुट इट टुगेदर अगेन. मार्गी ऐसी उम्मीद कर रही थी कि काश काउंटी इंस्पेक्टर को समझ में ही ना आए कि मेरे मैकेनिकल टीचर को ठीक कैसे करना है,
but he knew how all right. And after an hour or so, there it was again, large and black and ugly, with a big screen on which all the lessons were shown and the questions were asked. लेकिन ये क्या, वो तो जानता था. और ऑलमोस्ट एक घंटे के बाद ही मेरा मैकेनिकल टीचर ब्लैक सा, लार्ज सा, अगली सा, बदसूरत सा, फिर से वहीं पर था विद अ बिग स्क्रीन, बहुत बड़ी स्क्रीन के साथ, जहां पर सारे लेसन शो होते थे और सारे क्वेश्चंस पूछे जाते थे. दैट वाजंट सो बैड, ये भी इतना बुरा नहीं था. द पार्ट मार्गी हेटेड, जो हिस्सा मार्गी को बहुत नापसंद था, मोस्ट वॉज द स्लॉट वेयर शी हैड टू पुट होमवर्क एंड टेस्ट पेपर्स. जो हिस्सा मार्गी को सबसे बुरा लगता था वो स्लॉट था जहां पर मार्गी को अपना होमवर्क और अपने टेस्ट पेपर्स डालने पड़ते थे. शी ऑलवेज हैड टू राइट देम आउट इन अ पंच कोड दे मेड हर लर्न वेन शी वॉज 6 years old. अब उसे एक पंच कोड याद करा दिया गया, जैसे आप कह सकते हैं आपकी हमारी ईमेल आईडी है या किसी भी तरह का आपका कोड होता है, लाइक वी हैव आर एनरोलमेंट नंबर और SRN कोड, राइट. तो उसको वो अपना कोड याद दिला दिया गया था कि ये आपका पंच कोड है और आपने अपने जो भी क्वेश्चंस हैं, जो भी इंक्वायरीज हैं, जो भी पेपर्स हैं, ये नंबर डालने के बाद ही आपने अपना काम इनपुट करना है. तो जब वो सिर्फ 6 years की थी तब उसे वो पंच कोड याद करा दिया गया था. एंड द मैकेनिकल टीचर कैलकुलेटेड द मार्क्स इन नो टाइम. और वो जो मैकेनिकल टीचर था वो बिल्कुल देर लगाए बिना ही मार्क्स कैलकुलेट कर लिया करता था. द इंस्पेक्टर हैड स्माइल्ड आफ्टर ही वॉज फिनिश्ड एंड पैटेड मार्गीज हेड. अब इंस्पेक्टर जब अपना काम खत्म करने के बाद इंस्पेक्टर, काउंटी इंस्पेक्टर स्माइल करता है और मार्गी के हेड पर क्या करता है, पैच करता है. Does like that. He said to her mother. और काउंटी इंस्पेक्टर उसकी मदर से कहता है, It's not the little girl's fault, Mrs. Johns. अब Mrs. Johns कौन है, मार्गी की मदर. तो काउंटी इंस्पेक्टर मार्गी की मदर को कहता है कि ये इस छोटी सी बच्ची का फॉल्ट नहीं है. आई थिंक द ज्योग्राफी सेक्टर वॉज गियर्ड अ लिटिल टू क्विक. मेरे ख्याल से जो ज्योग्राफी का सेक्टर है ना, उसको थोड़ा सा ज्यादा स्पीड अप, उसका जो नेक्स्ट लेवल है वो कर दिया गया था. इसीलिए वो शायद अपने आंसर्स को करेक्टली नहीं दे पा रही थी, क्योंकि वो उसके लेवल से बहुत ज्यादा ऊपर था. Those things happen sometimes. ऐसी चीजें कभी कभी हो जाती हैं. I have slowed it up to an average 10 year level. मैंने अब उस ज्योग्राफी सेक्टर को 10 year, 10 साल के बच्चे के लिए सेट कर दिया है. Actually, the overall pattern of her progress is quite satisfactory. और काउंटी इंस्पेक्टर कहता है कि इसका जो ओवरऑल पैटर्न है इसकी प्रोग्रेस का, वो काफी सेटिस्फेक्ट्री है. एंड ही पैटेड मार्गीज हेड अगेन. और वो फिर से मार्गी के हेड पर पैट करता है, थपथपाता है. मार्गी वॉज डिसअपॉइंटेड. मार्गी बहुत उदास थी. शी हैड बीन होपिंग दैट दे वुड टेक द टीचर अवे ऑल टूगेदर. उसे ऐसा लग रहा था कि काउंटी इंस्पेक्टर उसके मैकेनिकल टीचर को बहुत देर के लिए वहां से ले जाएगा. दे हैड वंस टेकन टॉमीज टीचर अवे फॉर नियरली अ मंथ बिकॉज द हिस्ट्री सेक्टर हैड ब्लैंक्ड आउट कम्प्लीटली. क्योंकि उसे ऐसा इसलिए लग रहा था क्योंकि एक बार जो टॉमी का मैकेनिकल टीचर था वो इतना ज्यादा खराब हो गया था कि उसका हिस्ट्री सेक्टर जो था वो बिल्कुल ब्लैंक आउट हो गया था. और इसीलिए पूरे एक महीने के लिए उसके मैकेनिकल टीचर को काउंटी इंस्पेक्टर ले गए थे. तो उसे एक महीना पढ़ना नहीं पड़ा. तो वो उसे लग रहा था, मार्गी को लग रहा था कि मेरे मैकेनिकल टीचर को भी काउंटी इंस्पेक्टर ले जाए और मुझे भी एक महीने तक पढ़ना ना पड़े. सो शी सेड टू टॉमी. तो उसने टॉमी से कहा, Why would anyone write about school? टॉमी से कहा कि स्कूल के बारे में कोई क्यों लिखेगा, इतना बेकार होता है स्कूल. टॉमी लुक्ड एट हर विद वेरी सुपीरियर आइज. टॉमी उसकी तरफ ऐसे बड़ा अकड़ के देखता है. बिकॉज इट्स नॉट आर काइंड ऑफ स्कूल, स्टूपिड. क्योंकि वो जो स्कूल थे ना वो हमारे जैसे स्कूल नहीं थे. हमारे तो बड़े बोरिंग स्कूल है, रूम में बैठ जाओ कंप्यूटर के आगे, और ये हमारा स्कूल है. This is a old kind of school that they had hundreds and hundreds of years ago. अरे बुद्धू लड़की, इस बुक में उन स्कूल्स के बारे में लिखा है जो स्कूल आज से hundreds and hundreds of years पहले हुआ करते थे. He added loftily, pronouncing the word carefully. Centuries ago.
अब loftily means बड़े superior तरीके से वो कहता है, दोबारा से उस word को बड़ी carefully बोलता है, centuries ago, बहुत शताब्दियों पहले, Margie was hurt. Margie बड़ी hurt होती है, बड़ी दुखी होती है. Well, I don't know what kind of school they had all that time ago. वो कहती है, ठीक है, मुझे नहीं पता कि इतने साल पहले स्कूल कैसे हुआ करते थे. She reached the book over his shoulder for a while, then said, anyway, they had a teacher. तो वो बुक पढ़ रहा है बैठकर टॉमी, और वो उसके ऊपर से आकर, उसके शोल्डर के ऊपर से आकर वो बुक पढ़ती है और फिर कहती है, anyway, they had a teacher. Sure, they had a teacher. हाँ हाँ, टीचर तो था ही. But it wasn't a regular teacher. It was a man. लेकिन वो भी एक रेगुलर टीचर नहीं था, जैसा हमारा ये बोरिंग सा मैकेनिकल टीचर होता है, कंप्यूटर हमारा टीचर है. उनका तो जो टीचर होता था वो ह्यूमन बीइंग होता था, आइदर अ मैम और अ सर. अ मैम? हाउ कुड अ मैन बी अ टीचर? एक मैन एक टीचर था? एक मैन एक टीचर कैसे हो सकता है? वेल, ही जस्ट टोल्ड द बॉयज एंड गर्ल्स थिंग्स एंड गिव देम होमवर्क एंड आस्क देम क्वेश्चंस. वेल, वो जो ह्यूमन टीचर होता था वो गर्ल्स और बॉयज को सारी इंफॉर्मेशन दिया करता था, होमवर्क दिया करता था और बहुत सारे क्वेश्चंस भी पूछा करते थे. अ मैन इज़न्ट स्मार्ट एनफ. अब मार्गी को क्या लगता है कि एक मैन इतना स्मार्ट कैसे हो सकता है? कंप्यूटर देखो कितना स्मार्ट होता है, इतना इंटेलिजेंट होता है. और मार्गी को ऐसा लगता था कि एक ह्यूमन बींग कंप्यूटर जितना इंटेलिजेंट हो ही नहीं सकता. श्योर ही इज, बिल्कुल वो हुआ करता था. माई फादर नोज एज मच एज माई टीचर. तो टॉमी क्या कहता है कि मेरे पापा उतना ही जानते हैं जितना ये मैकेनिकल टीचर जानता है. तो मैकेनिकल टीचर जितना तो मेरे पापा भी जानते हैं. ही नोज ऑलमोस्ट एज मच आई बेचा. अब टॉमी कहता है, मैं शर्त लगाता हूं, वो उतना ही जानते थे ह्यूमन टीचर्स जितना की कंप्यूटर टीचर या मैकेनिकल टीचर जानते हैं. मार्गी वॉजंट प्रिपेयर टू डिस्प्यूट दैट. अब मार्गी इस बात पर बहस नहीं करना चाहती. शी सेड, आई वुडंट वॉन्ट अ स्ट्रेंज मैन इन माई हाउस टू टीच मी. मुझे कोई अजनबी सा व्यक्ति नहीं चाहिए अपने घर में मुझे पढ़ाने के लिए. टॉमी स्क्रीम्ड विद लाफ्टर. टॉमी जोर जोर से हंसते हुए चिल्लाता है. यू डोंट नो मच मार्गी. मार्गी तुम्हें कुछ नहीं पता है. द टीचर्स डिडंट लिव इन द हाउस. मैकेनिकल टीचर्स की तरह वो टीचर्स घर में नहीं रहते थे. दे हैड अ स्पेशल बिल्डिंग एंड ऑल द किड्स वेंट देयर. पहले के टाइम में स्कूल्स की बिल्डिंग हुआ करती थी, स्पेशल बिल्डिंग हुआ करती थी और सारे बच्चे उस स्कूल बिल्डिंग में जाते थे एंड ऑल द किड्स लर्नड द सेम थिंग. और सारे बच्चों को एक ही जैसी चीज पढ़ाई जाती थी. अगर कोई फर्स्ट क्लास में है तो उसको सभी बच्चों को सेम चीज पढ़ाई जाएगी. श्योर इफ दे वर द सेम एज. हाँ, बस एक बात है कि अगर उन बच्चों की एज सेम है तो उनको सेम ही क्लास में सेम ही चीज पढ़ाई जाएगी. बट माई मदर सेज अ टीचर हैज टू बी एडजस्टेड टू फिट द माइंड ऑफ ईच बॉय एंड गर्ल इट टीचेस एंड दैट ईच किड हैज टू बी टॉच डिफरेंटली. लेकिन मेरी मम्मी तो ऐसा कहती है कि हर एक मैकेनिकल टीचर को एक बच्चे के अकॉर्डिंगली एडजस्ट करना पड़ता है ताकि वो उसके मेंटल लेवल के हिसाब से उसको पढ़ा सके और हर बच्चे को अलग तरीके से पढ़ाया जा सके. सेम दे डिडंट डू इट दैट वे देन. लेकिन पहले के इस तरह से नहीं होता था. इफ यू डोंट लाइक इट यू डोंट हैव टू रीड द बुक. अगर आपको नहीं पसंद तो आप बुक मत पढ़ो. आई डोंट से आई डोंट लाइक इट, मार्गी सेड क्विकली. टॉमी कहता है कि अगर देखो ये बुक पसंद नहीं आ रही ना, मत पढ़, मैं तो पढ़ रहा हूं. मार्गी कहती है, मैंने ऐसा तो नहीं कहा कि मुझे बुक पसंद नहीं है. She wanted to read about those funny schools. Margie भी उन मजेदार schools के बारे में पढ़ना चाहती थी. They weren't even half finished when Margie's mother called. Margie, school. अभी उन्होंने वो book आधी भी नहीं पढ़ी थी कि Margie की मम्मा की आवाज आ जाती है, Margie, school. Margie, तुम्हारे school का time हो गया है. Margie looked up. Margie ने ऐसे ऊपर आंखें उठाकर देखा. Not yet, mama. मम्मा अभी नहीं हुआ. नाउ सेड मिसेस जॉन्स. मिसेस जॉन्स ने कहा, हो गया अभी. एंड इट्स प्रोबेबली टाइम फॉर टॉमी टू. और मिसेस जॉन्स कहती है, हाँ टॉमी के लिए भी टाइम हो गया, टॉमी का टाइम भी हो गया स्कूल के लिए, जल्दी से उठो.
Margie said to Tommy, "Can I read the book some more with you after school?" Margie Tommy से कहती है कि क्या मैं स्कूल के बाद और देर के लिए तुम्हारे साथ ये बुक पढ़ सकती हूँ? Maybe, he said nonchalantly. वो ऐसे ज्यादा इंटरेस्ट नहीं दिखाता और कहता है हाँ देख लेना. He walked away whistling the dusty old book tucked beneath his arm. और वो ऐसे सीटी बजाता हुआ और वो पुरानी सी डस्टी सी ओल्ड बुक को अपनी आर्म के नीचे दबाकर चला जाता है. Margie went into the school room. Margie अपने स्कूल रूम में चली जाती है. It was right next to her bedroom and the mechanical teacher was on and waiting for her. Margie का जो स्कूल रूम था वो उसके बेडरूम से नेक्स्ट रूम था उसके घर में और उसका मैकेनिकल टीचर उसकी वेट कर रहा था, ऑन था क्योंकि वो. It was always on at the same time every day except Saturday and Sunday. उसका मैकेनिकल टीचर हर रोज सेम टाइम पर आता था सैटरडे और संडे को छोड़कर. Because her mother said little girls learned better if they learned at regular hours. क्योंकि उसकी मम्मी कहती थी कि छोटी बच्चियां ज्यादा अच्छे से सीख पाएंगी अगर वो रेगुलर सेम टाइम पर चीजों को पढ़ेंगी. The screen was lit up and it said, अब स्क्रीन ऑन हो जाती है, उसमें लाइट हो जाती है और उस पर क्या लिखा था, टूडेज अर्थमेटिक लेसन इज ऑन द एडिशन ऑफ प्रॉपर फ्रैक्शंस. आज का अर्थमेटिक लेसन, मैथमेटिक लेसन किस पर है? एडिशन ऑफ प्रॉपर फ्रैक्शंस, प्रॉपर फ्रैक्शंस के एडिशंस के ऊपर. व्हाट आर फ्रैक्शंस लाइक 1/2 and 2/3? तो आज मार्की का जो अर्थमेटिक लेसन था वो किस पर था? प्रॉपर फ्रैक्शंस के एडिशंस पर. Please insert yesterday's homework in the proper slot. अब उस मैकेनिकल टीचर पर क्या लिखा हुआ, स्क्रीन पर लिखा हुआ क्या आता है कि अपना कल का होमवर्क प्रॉपर स्लॉट में एंटर कर दीजिए. Margie did so with a sigh. Margie ने ऐसे आह भरते हुए अपना होमवर्क उस स्लॉट में इंसर्ट कर दिया. She was thinking about the old schools they had when her grandfather's grandfather was a little boy. वो उन पुराने स्कूल्स के बारे में सोच रही थी जब उसके ग्रैंडफादर के ग्रैंडफादर एक छोटे बच्चे थे. ऑल द किड्स फ्रॉम द होल नेबरहुड केम लाफिंग एंड शाउटिंग इन द स्कूल यार्ड सिटिंग टुगेदर इन द स्कूल रूम. सारे बच्चे आस पड़ोस के, नेबरहुड मतलब आस पड़ोस के सारे बच्चे जब स्कूल से वापस आते थे तो खूब हंसते थे, चिल्लाते थे इन द स्कूल यार्ड, स्कूल के आंगन में वो पूरे मजे करते थे. सिटिंग टुगेदर इन द स्कूल रूम, और उनके स्कूल में जो क्लासरूम हुआ करता था वहां पर वो एक साथ बैठते थे. गोइंग होम टुगेदर एट द एंड ऑफ द डे, और घर पर वापस जब वो एक साथ ही घर पे जाया करते थे. दे लर्न द सेम थिंग्स, वो एक जैसी चीजें पढ़ते थे. सो दे कुड हेल्प वन अनदर विद द होमवर्क एंड टॉक अबाउट इट, और इसीलिए वो होमवर्क करने के लिए एक दूसरे की हेल्प भी कर सकते थे और उसके बारे में बात भी कर सकते थे. एंड द टीचर्स वर पीपल, और सबसे बड़ी बात क्या थी कि वो जो टीचर्स थे वो बोरिंग से मैकेनिकल टीचर कंप्यूटर स्क्रीन्स नहीं थी, वो पीपल हुआ करते थे, यानी कि लोग हुआ करते थे. राइट, द मैकेनिकल टीचर वॉज फ्लैशिंग ऑन द स्क्रीन व्हेन वी एड फ्रैक्शंस 1/2 and 1/4. अब मैकेनिकल टीचर बार बार स्क्रीन पर फ्लैश हो रहा था और ये बता रहा था कि जब हम फ्रैक्शंस जैसे 1/2 and 1/4 को ऐड करते हैं तो. Margie was thinking about how the kids must have loved it in the old days. Margie बस यही सोच रही थी कि वो बच्चे पुराने समय में कितना मजा करते होंगे. She was thinking about the fun they had. और वो ये सोच रही थी कि वो बच्चे कितना मजा करते होंगे, the fun they had. Let's have a look at some questions. How old are Margie and Tommy? Margie और Tommy कितने साल के थे? Margie is 11 and Tommy is 13 years old. Margie 11 साल की है और Tommy 13 साल का है. What did Margie write in her diary? Margie ने अपनी डायरी में क्या लिखा? Margie wrote in her diary, Today Tommy found a real book. Margie ने अपनी डायरी में लिखा कि आज टॉमी को एक रियल बुक मिली. Had Margie ever seen a book before? क्या Margie ने पहले कभी कोई बुक देखी थी? No. Margie had never seen a book before.
मार्गी ने पहले कभी कोई बुक नहीं देखी थी। What things about the book did she find strange? मार्गी को उस बुक के बारे में क्या चीज बहुत अजीब लगी? She found that the words in the book stand still. उसने देखा कि उस बुक में जो वर्ड्स हैं, वो स्टिल हैं, रुके हुए हैं। They did not move like the words on the television screen. और वो वर्ड्स टेलीविजन स्क्रीन के ऊपर जैसे वर्ड्स मूव करते हैं, वैसे मूव नहीं करते। What do you think a telebook is? आपको क्या लगता है टेलीबुक क्या होती है? टेलीबुक इज नॉट लाइक अ रियल बुक दैट इज प्रिंटेड ऑन पेजेस। टेलीबुक एक रियल बुक की तरह नहीं होती जो कि पेजेस पर प्रिंट होती है। इट इज अ बुक दैट इज टेलीकास्ट ऑन टीवी स्क्रीन। वो एक ऐसी बुक होती है जो टीवी स्क्रीन पर टेलीकास्ट होती है। वेयर वॉज मार्गीज स्कूल? मार्गी का स्कूल कहाँ था? Did she have any classmates? क्या उसके कोई क्लासमेट्स थे? So answer is, Margie's school was in her house. Margie का स्कूल उसके घर पे था। Her classroom was in the room next to her bedroom. उसका क्लासरूम, उसका स्कूल रूम उसके बेडरूम से नेक्स्ट रूम में था। She had no classmate. उसका कोई भी क्लासमेट नहीं था। What subjects did Margie and Tommy learn? मार्गी और टॉमी कौन से सब्जेक्ट्स पढ़ते थे? मार्गी लर्न्ड ज्योग्राफी एंड मैथमेटिक्स व्हाइल टॉमी लर्न्ड हिस्ट्री सब्जेक्ट। मार्गी ज्योग्राफी और मैथमेटिक्स पढ़ती थी जबकि टॉमी हिस्ट्री पढ़ता था। नाउ द सेकंड पार्ट, क्वेश्चन नंबर 1। आई वुडंट थ्रो इट अवे। हु सेज दीज वर्ड्स? मैं इसे फेंकूंगा नहीं, ये वर्ड्स किसने कहे? सो आंसर इज टॉमी सेज दीज वर्ड्स। टॉमी ने ये वर्ड्स कहे। क्वेश्चन नंबर 2, व्हाट डज इट रेफर टू? इट किसके लिए रेफर किया गया है? एंड आंसर इज इट रेफर्स टू द ओल्ड बुक दैट इज प्रिंटेड ऑन पेपर। इट एक ऐसी बुक के लिए रेफर किया गया है जो पेपर पर प्रिंट की जाती है। What is it being compared with by the speaker? It यानी कि उस real book को किससे compare किया गया है speaker के द्वारा? The speaker compares it with his television screen. Speaker उसे अपने television screen से compare करता है। Now question number 2. Sure they had a teacher, but it wasn't a regular teacher. It was a man. Sure. उनका एक टीचर था लेकिन वो एक रेगुलर टीचर नहीं था। इट वॉज अ मैन, वो एक मैन था। नाउ विद दिस लाइन क्वेश्चन नंबर 1, हु डज दे रेफर टू? इस लाइन में दे किसको रेफर करता है? द वर्ड दे रेफर्स टू द स्टूडेंट्स ऑफ द टाइम व्हेन देयर वर रियल बुक्स एंड मैन टीचर्स इन द स्कूल्स। दे उन स्टूडेंट्स के लिए रेफर किया गया है जब रियल बुक्स और मैन टीचर्स स्कूल्स में हुआ करते थे। What does regular mean here? Regular का यहाँ पर क्या मीनिंग है? Here, regular means a mechanical teacher that appeared on the TV screen daily. Regular का मतलब एक मैकेनिकल टीचर से है जो टीवी स्क्रीन पर हर रोज अपियर होता था। What is it contrasted with? उसको किससे कंट्रास्ट किया गया है? इट इज कंट्रास्टेड विद अ ह्यूमन टीचर हु टॉट इन द स्कूल्स ऑफ द ओल्ड डेज। इट यानी कि मैकेनिकल टीचर को एक ह्यूमन टीचर से कंपेयर किया गया है जो पुराने दिनों में स्कूल्स में पढ़ाया करते थे। सो लेट्स हैव अ लुक टू सम एसे टाइप क्वेश्चंस व्हिच विल कम फॉर 5 मार्क्स और 7 मार्क्स इन योर एग्जाम्स एंड दे आर गोइंग टू बी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। So pay attention to all these questions. Question number 1 is, what are the main features of the mechanical teachers and schoolrooms that Margie and Tommy have in the story? उन mechanical teachers और schoolrooms के features के बारे में बताइए जो Margie और Tommy के इस story में हैं। Margie और Tommy के अपने अपने schools हैं
these schools are in their respective homes, और ये schools उनके अपने अपने घरों में हैं. मार्गी स्कूल रूम इज इन द नेक्स्ट रूम नेक्स्ट टू हर बेडरूम. मार्गी का जो स्कूल रूम है वो उसके बेडरूम से नेक्स्ट रूम है. शी एंटर्स इन दिस रूम एट फिक्स टाइम टू अटेंड द टीचर. और वो इस रूम में अपने टीचर को अटेंड करने के लिए मीन्स अपनी क्लास अटेंड करने के लिए एक फिक्स टाइम पर एंटर करती है. टॉमी टू हैव द सेम काइंड ऑफ स्कूल एट दिस एट हिज होम. और टॉमी का भी इसी तरह का स्कूल है अपने घर पे. मार्गी एंड टॉमी हैव मैकेनिकल टीचर्स. नाउ वी हैव टू टॉक अबाउट द मैकेनिकल टीचर्स. सो मार्गी एंड टॉमी के मैकेनिकल टीचर्स हैं. दे अपीयर ऑन देयर टेलीविजन स्क्रीन ऑन फिक्स टाइम. और जैसे कि उनके स्कूल्स के बारे में अभी हमने बात की फर्स्ट पैराग्राफ में, सेकेंड पैराग्राफ में हम उनके टीचर्स के बारे में बात करेंगे. तो मार्गी और टॉमी के मैकेनिकल टीचर्स हैं और वो उनके टेलीविजन स्क्रीन पर फिक्स टाइम पर अपीयर होते हैं. They deliver their lecture, ask the questions, give homework and check the homework and assignment papers. और वो जो mechanical teachers हैं वो lecture देते हैं, questions पूछते हैं, homework देते हैं और उनका homework check भी करते हैं और उनके assignment papers भी check करते हैं. Sometimes these mechanical teachers get some fault. और कभी कभी ये mechanical teachers खराब हो जाते हैं, उनमें कोई fault आ जाता है. जैसे Tommy का history sector blanked out हो गया और मार्गी का जो ज्योग्राफी सेक्टर था वो उसके लेवल से ज्यादा हाई लेवल तक पहुंच गया था. मैकेनिक्स आर नीडेड टू सेट देम राइट. और इसीलिए मैकेनिक्स की जरूरत पड़ती है उनको ठीक करने के लिए. और इस स्टोरी में जो हमारा मैकेनिक था वो था एक काउंटी इंस्पेक्टर. दीज मैकेनिकल टीचर्स आर एडजस्टेड टू द मेंटल लेवल ऑफ द स्टूडेंट, अदरवाइज द स्टूडेंट्स विल शो पुअर रिजल्ट्स. और इन मैकेनिकल टीचर्स को बच्चों के मेंटल लेवल के अकॉर्डिंगली एडजस्ट करना पड़ता है, नहीं तो वो खराब रिजल्ट शो करेंगे. राइट? व्हाई डिड मार्गी हेट स्कूल? व्हाई डिड यू थिंक द ओल्ड काइंड ऑफ स्कूल मस्ट हैव बीन फन? मार्गी अपने स्कूल से हेट क्यों करती थी और उसे ऐसा क्यों लगता था कि जो पुराने टाइम में स्कूल्स हुआ करते थे वो बहुत मजेदार हुआ करते थे? मार्गी ऑलवेज हेटेड स्कूल. मार्गी हमेशा से ही अपने स्कूल को हेट करती थी, नापसंद करती थी. हर स्कूल वॉज इन हर रूम. उसका स्कूल उसके घर पे था. इट वॉज इन द रूम नेक्स्ट टू हर बेडरूम. उसका स्कूल उसके बेडरूम से नेक्स्ट रूम में था. शी वॉज द ओनली वन स्टूडेंट ऑफ दैट स्कूल. और वो अपने स्कूल की इकलौती स्टूडेंट थी, अकेली ही पढ़ा करती थी. हर टीचर वॉज नॉट एनी मैन बट इट वॉज अ मैकेनिकल टीचर. और उसका जो टीचर था वो भी कोई ह्यूमन टीचर नहीं था, वो एक मैकेनिकल टीचर था. इट फ्लैश ऑन हर टेलीविजन स्क्रीन. और वो मैकेनिकल टीचर टेलीविजन स्क्रीन को ऑन करने के बाद उस पर फ्लैश होता था. दीज डेज शी हेटेड द स्कूल मोर देन एवर. और आज कल वो अपने स्कूल को पहले से भी ज्यादा नफरत करने लगी थी. द मैकेनिकल टीचर हैड बीन गिविंग हर टेस्ट आफ्टर टेस्ट इन ज्योग्राफी. वो मैकेनिकल टीचर उसे ज्योग्राफी में टेस्ट आफ्टर टेस्ट दिए जा रहा था. शी हैड बीन डूइंग वर्स एंड वर्स. और वो अपने टेस्ट में बुरे से बुरा परफॉर्म कर रही थी. हर मदर सेंट फॉर द काउंटी इंस्पेक्टर. उसकी मदर ने काउंटी इंस्पेक्टर को बुलवाया. ही केम एंड सेट इट स्लोअर अप टू द मेंटल लेवल ऑफ मार्गी. वो आया और उसने मैकेनिकल टीचर को मार्गी के मेंटल लेवल के अकॉर्डिंगली सेट कर दिया. When Margie came to know that the schools in old days were in special building, she was surprised. जब मार्गी को ये पता चला कि पुराने दिनों में schools एक special building में हुआ करते थे, ना कि किसी के घर पे, then she was surprised. वो बहुत हैरान हो जाती है. All the kids from far and near went there and learned the same thing. सभी बच्चे पास से दूर से उस building में जाते थे और एक ही चीज पढ़ते थे. They had a man teacher to teach them. और उन्हें पढ़ाने के लिए एक human teacher, एक man teacher हुआ करता था. They played together. और वो school में जाकर इकट्ठे खेलते भी थे. So the old kind of schools must have been fun. तो उसे ऐसा लगता था कि पुराने तरह के जो school हुआ करते थे वो बहुत ही fun, बहुत ही enjoyable हुआ करते होंगे. Right? So this was the lesson, the fun they had. I hope you enjoyed the lesson very much. Stay tuned with me. See you in the next video. Till then, bye-bye. Take care.